बनाना है चिड़िया का घोंसला। ये बुरी के बाद मैं तुम्हारा घोंसला बनाऊंगा। अली की छाती के बटन टूट गए। आता है तेरे को कुछ इसमें? क्या पहले क्राइटेरिया समझ जाए। दो परफेक्ट चिड़िया के घोंसले बनाने, आपने शेप जो है बिल्कुल सेम होना चाहिए और उसमें जो अंडे हैं वो भी सेम साइज के होने चाहिए और अंडे होने चाहिए। किसके अंडे होने चाहिए? जैसे आप देते हो क्या अंडे? अरे यार किसके अंडे होने चाहिए? चूजे के किसके? थोड़ा आपके अंडे होने चाहिए सुदेश जी। वेजिटेरियन है, हमारे ग्रुप में कोई अंडा नहीं कर पाएगा। वेजिटेरियन भाई, वेजिटेरियन वो जो मुर्गी है ना वो वेजिटेरियन। अच्छा, आपको चिड़िया के घोंसले बनाने हैं, लेकिन इतनी आसानी से तो आपको खाना बनाने नहीं मिलेगा। एक और ट्विस्ट है, स्टेशन पे 2 ही लोग खाना बनाएंगे, तीसरा बंदा बाहर से सपोर्ट करेगा।